जावेद जी, आपके लिए एक शायरी है, ज़रा ध्यान से सुनिएगा ना। आपका ख्वाब देखकर ख्याल बदल जाते हैं, कि आपके ख्वाब देखकर ख्याल बदल जाते हैं, आपके होठों को देखकर मुस्कान बदल जाते हैं, मुस्कान बदल जाते हैं। हम आपकी तारीफ़ क्या करें जावेद जी, कि हम आपकी तारीफ़ क्या करें, जिनके चेहरे देखकर हमारी सारी खुशियाँ वापस आ जाती हैं। आई लव यू।